अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो मैं अभी जो है फ्री हो रहा हूँ, आप लोग देख सकते हैं मेरे बाल भी अभी गीले हैं। तकरीबन 6 बजने वाले हैं, अभी नहाने का टाइम मिला और कपड़े चेंज किए। तो कल परसों से हमारे इलाके की लाइट जो है तेज़ हुई थी, जिसकी वजह से मेरा जो है मोबाइल का चार्जर ब्लास्ट हो गया था और मोबाइल की बैटरी ख़त्म हो गई थी। तो आज मैं गया और नया चार्जर भी ले आया हूँ, तो बैटरी भी फुल कर ली है। तो मैंने सोचा आप व्लॉग बना लेते हैं। 2-3 दिनों से जो है व्लॉग वगैरह अपलोड नहीं किया मैंने। और बाहर जो है लाइटिंग वगैरह भी हो चुकी है, वो भी आप चलिए आपको बाहर लाइटिंग वगैरह भी दिखा देते हैं। क्या? तो ये देखिए दोस्तों, ये लाइटिंग वगैरह यहाँ पर जो है लग चुकी है। आज लाइटिंग का काम जो है अब फाइनल हो चुका है। तो ये देखिए, यहाँ से भी आप लोग देख सकते हैं इस कमरे की लाइटिंग भी हो चुकी है और आगे ये नेक्स्ट कमरा है। इन कमरों पे लाइटिंग वगैरह का काम हो चुका है, फाइनल हो चुका है। ऊपर भी और नीचे भी यहाँ तक आप लोग देख सकते हैं। अब चलिए अंदर चलते हैं और सीलिंग वगैरह उसका काम आपको दिखाते हैं। वहाँ पर लाइटिंग वगैरह वो लगानी थी। चलिए अंदर चलते हैं, वो भी आपको दिखा देते हैं। ये देखिए जी, बहुत ही खूबसूरत लग रही है यहाँ पर लाइटिंग वगैरह। तो ये सारा काम जो है अभी हुआ है और मिस्त्री लोग भी अभी गए हैं। आप लोग पीछे देख सकते हैं सामान वगैरह पड़ा हुआ है। ये देखिए जी, ये साइड से भी आपको दिखा देते हैं। अब जो है यहाँ का काम जो है फाइनल हो चुका है। अब दूसरे काम जो है छोटे मोटे काम पड़े हुए हैं, उन पर जो है 1-2 दिन लगेगा। तो दोस्तों इन काम कार की वजह से मैं अपना बर्थडे ही भूल गया था, क्योंकि आज है 17 दिसंबर और 17 दिसंबर को जो है मेरा हैप्पी बर्थडे होता है। तो इसके लिए मैंने कोई भी प्लानिंग वगैरह नहीं की थी, क्योंकि शादी वगैरह में मसरूफ़ थे। अभी जो है सारा काम शादी वगैरह का काम हो रहा है। मेरे अंकल की शादी इस हफ्ता और इतवार को है, तो हम मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए लव यू एंड खुदा हाफिज़।